नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर निखिल बैस है और मैं झील मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल सागवाड़ा में एज ए फिजिशियन कार्यरत हूँ। आज हम बात कर रहे हैं कफ वेरिएंट अस्थमा पर। जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि कोविड और कोविड के बाद हाल ही में जो हमने H3N2 इन्फेक्शन देखा है, उसमें काफ़ी लोग सूखी खांसी से लंबे समय तक पीड़ित रह चुके हैं। सूखी खांसी से अगर आप 2 महीने से ज़्यादा अगर पीड़ित है तो आप कफ वेरिएंट अस्थमा नामक बीमारी से ग्रसित हो सकते हैं। इसके प्रमुख लक्षण जो है वो लंबे समय तक कफ होना ही है और अगर यदि इसका इलाज ना किया जाए तो ये फुल ब्लोन अस्थमा में कन्वर्ट हो सकता है। फुल ब्लोन अस्थमा में आपको जैसे सांस की समस्या होना, सांस लेने में दिक्कत होना, गले से सीटीओ जैसी आवाज़ आना और कई बार रेस्पिरेटरी अरेस्ट भी हो सकता है। तो यदि आप सूखी खांसी से अगर 2 महीने से ज़्यादा पीड़ित है तो आप ज़रूर आपके नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर जाकर उसका इलाज ज़रूर कराएं। अगर इसका समय पर इलाज किया जाए तो इसे फुल ब्लोन अस्थमा में कन्वर्ट होने से रोका जा सकता है। थैंक यू।